दोस्तों, क्या आप जानते हैं मध्य प्रदेश के मुरैना से लगभग 30 किलोमीटर दूर पर 64 योगिनी मंदिर स्थित है। यह मंदिर बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध है। हजारों साल पहले इस मंदिर में तंत्र मंत्र की विद्याएं सिखाई जाती थी। इस मंदिर को तांत्रिक यूनिवर्सिटी भी कहा जाता है। लेकिन जब यह मंदिर बना था तब यहाँ कोई तंत्र मंत्र नहीं सिखाते थे, बल्कि लोग यहाँ गणित व ज्योतिषी की विद्या लेने आते थे। इस मंदिर में 64 कमरे हैं और हर कमरे में शिवलिंग स्थापित है। कहा जाता है कि किसी भी साधारण इंसान को रात के समय इस मंदिर में नहीं जाना चाहिए। वहाँ के स्थानीय लोगों का कहना है कि रात में वहाँ जाने वाले की मृत्यु हो जाती है और उसका मानसिक